एक गांव में एक गरीब किसान रहता था। एक दिन उसे खेत में एक घायल तोता मिला। किसान ने उसे घर ले जाकर पानी दिया, दाना दिया और प्यार से ठीक किया। कुछ ही दिनों में तोता ठीक होकर उड़ने लगा। जाते समय उसने किसान से कहा, तुमने मेरी जान बचाई है, मैं रोज तुम्हें खुशियां देने आऊंगा। अगले ही दिन से तोता किसान के खेतों में जाकर कीड़े चुगता और फसल बचाता। धीरे धीरे किसान की फसल दोगुनी होने लगी और उसकी गरीबी दूर हो गई।